दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना कि डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में, और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो वो सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं किस तरीके से आप अपने फ़ोन के आवाज़ को इंक्रेज कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा तेज कर सकते हो। तो दोस्तों, होता क्या है, जब हमारा फ़ोन नया था उस समय हमारा फ़ोन का आवाज़ सही था, जैसे जैसे पुराना होते गया वैसे वैसे हमारे फ़ोन का आवाज़ स्लो हो गया है। तो आप कैसे अच्छा करेंगे आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के मेन सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब आप सेटिंग को ओपन करेंगे दोस्तों यहाँ पे, तो आपका सेटिंग कुछ, आपका फ़ोन का सेटिंग इस तरह से ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। जब स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा, साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे एक सेटिंग होता है मीडिया वॉल्यूम का। ये वॉल्यूम वाला बटन आपका इस तरह से कम हो जाता है, जिससे आपका आवाज़ बहुत कम हो जाता है। तो आपको इस तरीके से बढ़ा लेना है। पहला सेटिंग, यहाँ पे एक वॉल्यूम बटन, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना है। रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो आपको मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे दूसरा सेटिंग, उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, ठीक है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा, जिस सेटिंग का नाम होता है एडिशनल सेटिंग। इसके अंदर आना है। जब इसके अंदर आएंगे दोस्तों तो एक सेटिंग देखने को मिलेगा, जिस सेटिंग का नाम होता है एक्सेसिबिलिटी। इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा मोनो ऑडियो का। ये सेटिंग आपके फोन के अंदर बंद होता है, इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे ये तीसरा सेटिंग है। अगर दोस्तों अगर अभी भी आपका फोन का आवाज ये तीनों सेटिंग करने के बाद नहीं भी बढ़ रहा है, तो मैं आपको एक एप्लीकेशन बताएंगे, छोटा सा एप्लीकेशन। उस एप्लीकेशन को आपको अपने फोन के अंदर डाउनलोड कर लेना है। देखिए हमारे फोन के अंदर ये एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन को आपको अपने फोन के अंदर डाउनलोड कर लेना है। जब डाउनलोड करेंगे, ये बटन आपको ऑन कर देना है। ये बंद रहता है, इस तरीके से ऑन करेंगे। यहाँ पे 125%, 150%, 175%, मैक्स पे नहीं करना है। जब मैक्स पे करेंगे तो आपका फोन का स्पीकर फट जाएगा। इस एप्लीकेशन का दोस्तों नाम क्या है, सुपर वॉल्यूम बूस्टर। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। आप प्ले स्टोर पे जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपने फोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे कि अगर आपका फोन का आवाज़ कम हो चुका है, अगर आप अपने फोन के अंदर ये चारों सेटिंग को इनेबल कर लेते हैं तो आपका फोन का आवाज़ जो है 110% बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बताया। हमारी वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।